किसान भाइयों नमस्कार। देखो 27-28 तारीख में हमारे यहाँ पर बारिश हुई थी और कल फिर बारिश हल्की हल्की सी होनी शुरू हो गई थी। और फिर आज सुबह सुबह देखा जो थोड़ा मोटा बूंदाबांदी का मौसम सा बना। तो ये झारखंडी आदमी है हमारे पास, दो आदमी, इन्होंने देखो कितना अच्छा अपना वो बनाया। अभी हमने अपने कुएं पे कोठा नहीं बनाया, देखो पल्ली का कितना टॉप सेट बना दिया। ये पहाड़ी लोग कैसा गजब का बनाते हैं। इसमें बैठ के थे हम, इसी में रहे। कितनी देर तक रहे इसमें? अरे चलो, परमात्मा ने चाहिए अगले साल कोठा बना देंगे मजबूत सा एक, ठीक है। बढ़िया वाला बनाना सोच रहे हैं हम, थोड़ा सा ऐसा सोच रहे जिसमें मतलब में कुछ सामान भी रखा जा। जय किसान।